कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप पीने की वजह से किडनी फेलियर हुआ और बच्चों की डेथ देखने को मिली मध्य प्रदेश और राजस्थान में। जब तमिलनाडु मैन्युफैक्चरिंग यूनिट से सैंपल लाए गए मेडिकेशन के तो पता चलता है कि डाइथाइलिन ग्लाइकोल की क्वांटिटी 48.6 वेट बाय वॉल्यूम से भी ज्यादा हो रखी है, जिसकी एडमिसिबिलिटी सिर्फ 0.1 वेट बाय वॉल्यूम की होती है। अब ये डाइथाइलिन ग्लाइकोल कैसे किडनी को फेल करता है उससे भी पहले जान लो कि ये केस पहली बार नहीं आया है। 2022 में उज्बेकिस्तान में भी कोल्ड कफ सिरप पीने की वजह से बच्चों की डेथ हो जाती है और वो दवाइयां इंडियन फार्मास्यूटिकल कंपनीज ने ही बेची थी। इसके अलावा अफ्रीकन यूनियन की कंट्रीज जैसे कैमरून और गैम्बिया में भी सेम केसेस देखे गए। अब इंडिया में ऐसे केसेस आम ही बन चुके हैं। दवाइयां सस्ती करने के चक्कर में कॉन्टामिनेशन कर दी जाती है। थोड़े दिन के लिए सरकारें भी उन कंपनीज के ऊपर सस्पेंशन लगा देती हैं। 1-2 महीने के बाद वो दोबारा से कंपनीज एज यूजुअल सेम कॉन्टामिनेशन शुरू कर देती हैं। 1-2 डॉक्टर्स को ज्यादा हाईलाइट करवा दिया जाता है और थोड़े टाइम के बाद आप इन केसेस के बारे में सुनते भी नहीं हो। यूएस में 1937 में ऐसा कॉन्टामिनेशन का केस आया था जिसमें 105 बच्चों की डेथ देखने को मिली थी और उसके बाद कभी भी वैसा केस नहीं सुनाई दिया क्योंकि स्ट्रिंजेंट एक्शन यूएस गवर्नमेंट ने लिए। मेडिसिन जेनरिक हो या फिर ब्रांडेड, दोनों में एक चीज कॉमन होती है, वो है उनका एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट जो एक्चुअल में किसी बीमारी को ठीक करता है। अब जैसे आपने कोल्ड कप सिरप देखे होंगे, उनके ऊपर एक कैप सी लगी होती है और उस कैप के ऊपर क्वांटिटी मेंशन करी होती है कि 2 ml का है, 5 ml या फिर 10 ml का है। और इसका मतलब ये थोड़ी है अगर ढक्कन वो 5 ml का है तो उसमें 5 ml ही एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट होगा। एपीआई तो उसमें 5 ml में से भी 5 mg का ही बचेगा। तो बाकी चीजें क्या होती हैं, उनको आप बोलते हो एडिटिव्स। अब ये जो एडिटिव्स होते हैं इसके अंदर फ्लेवर्स ऐड कर दिए जाते हैं ताकि बच्चे उसको इजीली swallow कर लें। स्वीटनर्स ऐड करे जाते हैं ताकि टेस्ट बेटर आए। वैसे ही प्रोपाइलिन ग्लाइकोल भी ऐड किया जाता है जो उस दवाई को स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है, प्रिजर्वेटिव की तरह एक्ट करता है। अगर कोई मॉलिक्यूल प्रॉपरली उस दवाई में डिसॉल्व नहीं हो पाया है तो बेटर सॉल्युबिलिटी के लिए यूज होता है। पर जो प्रोपाइलिन ग्लाइकोल या फिर ग्लिसरॉल है ये महंगे पड़ते हैं, तो कॉस्ट कटिंग करने के लिए कंपनीज डाइथाइलिन ग्लाइकोल का यूज कर लेती हैं जो कि टॉक्सिक होता है नेचर में। जैसे ही डाइथाइलिन ग्लाइकोल बॉडी के अंदर जाता है तो उसका मेटाबॉलिज्म के टाइम पे बन जाता है डाइग्लाइकोलिक एसिड जो किडनी के अंदर नेक्रोसिस कॉज कर देता है। नेक्रोसिस मतलब किडनी के सेल्स को खत्म करना शुरू कर देगा, उनकी किलिंग शुरू कर देता है। किडनी फेलियर होता है और उसकी वजह से डेथ देखने को मिलती है।